इधर जो है ना मेंढक के दो बिल्डिंग के बच्चे जो है इस मेंढक के साथ खेल रहे हैं। ये रात हो चुकी है तो बिल्डिंग को जो है ना नज़र नहीं आ रहा है, ये ढूंढ रहे हैं। मेंढक भी चला के ऐसे भी, हाँ अब देखो छलांग लगा।